हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको गाड़ियों में सस्पेंशन के नॉइज़ के बारे में बताऊंगा कि ये नॉइज़ कहां से आती है और किस चीज़ की नॉइज़ होती है। जब हम गाड़ी को चलाते हैं और राइट या लेफ्ट दिशा में जब पूरी तरीके से स्टीयरिंग को काटेंगे तो कट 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 कर की आवाज़ आती है। ये आवाज़ किसी और की नहीं बल्कि एक्सल की होती है। ये देखिए एक्सल की बूट यानी कि रबड़ कैसे कट गई है, जिसकी वजह से इसमें सारा ग्रीस बाहर आ गया और एक्सल की बेयरिंग कट गई, जिसके वजह से इसमें नॉइज़ बन गई। इसलिए जब भी इस तरह की आवाज़ आए तो आप या तो एक्सल की रिपेयरिंग करवा लें या तो फिर इसे चेंज करवा लें।